तो हाय दोस्तों, मेरे छोटे से ब्लॉग में आप लोग को स्वागत है। आप लोग कैसे होंगे? बढ़िया होंगे, स्वस्थ और मस्त होंगे। तो आप लोग, मैं भी बढ़िया हूँ दोस्तों। मेरे छोटे से ब्लॉग में आप लोग को स्वागत है कि आप लोग जाइए जल्दी जल्दी, मुझे भी सपोर्ट करिएगा। ये कभी दूसरा कोई ये नहीं सोचता है कि मैं घर के लोग ही तुमको सपोर्ट नहीं करते हैं, देख के ऐसे जल जाते हैं। क्योंकि इतना सपोर्ट करिए दोस्तों आप लोग ना, कि मेरी रील एकदम ओके पे चलने लगे। तो दोस्तों आप लोग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।